सो हाय गाइस, वेलकम टू आवर चैनल माय पेट्स इन्फो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, आज मेरी सब्सक्राइबर बर्ड्स एंड एनिमल की तरफ से उनकी जो भी सेटअप है छत के ऊपर वो मैं दिखाने जा रही हूँ। एंड गाइस, मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है क्योंकि बहुत ही क्लीन एंड बहुत ही साफ़ सुथरा मुझे लगी। तो मुझे लगा चलो आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। आई होप आप लोगों को पसंद आएंगे और अगर आए नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और उसके पास एक बहुत ही सुंदर पेट है, उनका डॉगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड अगर गाइस आप लोग भी चाहते हो अपने पेट्स की वीडियो मेरे चैनल पे शेयर करने के लिए तो मेक श्योर अपने फ़ोन नंबर ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए। मैं मेरी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड ज़रूर करूँगी एंड उधर से जो है आप अपनी बर्ड्स की, पेट्स की, जो भी आपके पास पेट्स हैं वीडियो शेयर कर पाएंगे। और अगर आप लोग न्यू हो मेरे चैनल में तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर ले एंड बेल बटन को भी हिट कर दे ताकि नेक्स्ट टाइम मैं वीडियोज़ लाऊँ तो आप लोगों के फ़ोन पर नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ।